ओके सो वेलकम बैक टू फिनिक्स टेक्नोलॉजी गाइस। ये जो कंप्लीट पीसी बिल्ड आपका 70,000 रुपीज का कंप्लीट पीसी बिल्ड है। सो जो प्रोसेसर हमने इसके अंदर यूज किया दैट इज इंटेल i5 12400 है विच इज फॉर 10,000 रुपीज। मदरबोर्ड B760MG AX 11,300, रैम्स क्रूशल 5600 मेगाहर्ट्ज की 16GB विच इज फॉर 3,550 रुपीज। SSD अगेन फ्रॉम क्रूशल P3+ 1TB Gen 4 SSD विच इज फॉर 5,200। ग्राफिक कार्ड आप देखेंगे जो हमने इसके अंदर यूज किया दैट इज Gigabyte 4060 गेमिंग OC एडिशन विच इज फॉर 31,500। तो जो कैबिनेट हमने इसके अंदर यूज किया दैट इज MSI 120 Airflow which is 6 fans RGB cabinet which is for 3,500। पावर सप्लाई जो हमने इसके अंदर यूज किया दैट इज Gigabyte 650 watt गोल्ड एडिशन का आपका पावर सप्लाई which is for 5,000 रुपीज। सो ये कंप्लीट पीसी बिल्ड आपको 70,000 रुपीज का आ जाता है। अगर आपको ऐसे ही कंप्लीट पीसी बिल्ड चाहिए तो आप फिनिक्स टेक्नोलॉजी एनएक्स कॉन्टैक्ट कर सकते हो।